हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सिंह इंटरप्राइजेस सेल्स एंड सर्विस में। आज हम वीडियो के माध्यम से ये जानेंगे कि अपने घर पर खुद ही वॉशिंग मशीन की सर्विस कैसे करें। आपके घर पे टेक्नीशियन की आने की कोई ज़रूरत ऐसे नहीं है। अगर आप नॉर्मल सर्विस कराना चाहते हैं तो आप खुद ही कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान प्रोसेस है। मैं आपको पूरा बताता हूँ। अब वॉशिंग मशीन सर्विस करने के लिए 2-3 चीज़ें जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक है इसका फ्लफ फिल्टर, जो ये नीचे दिया जाता है, एक ये हो गया। और दूसरा चीज़ हो गया ये डीडी ट्रे, जो यहाँ पे है डिटर्जेंट बॉक्स। डिटर्जेंट बॉक्स निकालना बहुत ही आसान है। आपके फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन IFB में आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रेस करके लिखा रहता है, बस इसको हमें प्रेस करना है और ये आसानी से निकल जाता है। तो जो भी एरिया आपका गंदा रहता है इसको आपको टूथ ब्रश से साफ़ करना होता है। एक टूथ ब्रश, घर में जो ख़राब टूथ ब्रश रहेगा उस एरिया से इसको साफ़ कर लिया जाता है इसको। और फिर लगाने के लिए भी एकदम इजी है। और ये चीज़ हुआ, इसको भी आप निकाल के आसानी से साफ़ कर सकते हैं। ये भी आसानी से ये निकल जाता है यहाँ से ऐसे। ये फिर इसको फिक्स कैसे करना है, डायरेक्टली ऐसे उठाना है, जैसे ड्रॉअर रहता है घर में, सीधा ऐसे इसको प्रेस कर देना है और ये लॉक हो जाता है इसमें। तो ये चीज़ ये हो गया। दूसरा हो गया फ्लफ फिल्टर। फ्लफ फिल्टर ओपन करने के लिए आपको एक चाबी घर में या छोटा चम्मच रहेगा तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे हमारे पास है यहाँ पे टेस्टर है, तो मैं टेस्टर का उपयोग करूँगा। इसको ऐसे ओपन करना है, यहाँ पे आप रखिए चाबी, पेन अपना चम्मच, इसको ऐसे प्रेस कर दीजिए और ये ओपन हो जाएगा। आपके घर में कुछ थाली वगैरह रहेगा तो उसको ऐसे नीचे रखिए और इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और ये निकल जाएगा। अभी इसमें पानी है थोड़ा, तो मैं भी निकालूंगा तो ये पूरा बाहर आएगा, पानी भी बाहर आएगा, लीक करेगा, इसलिए मैं इसको पूरा नहीं निकाल रहा हूँ। आप इसको बाहर निकाल सकते हो और टूथब्रश के माध्यम से इसको आप साफ़ कर सकते हो। फिर इसको लगा करके क्लॉकवाइज इसको आपको बंद कर देना है। ये प्रेस करने के लिए, इसको फिक्स करने के लिए आपको ये इसको लॉक दिया हुआ है, लॉक लगाइए और इसको प्रेस करने से ये बंद हो जाएगा। ये आपका 2 एरिया हुआ क्लीन करने का। और एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो छूट जाता है डेली। जब भी आप मशीन यूज कर रहे होंगे, आप ये नोटिस करिए कि आपका जो ये रबर पॉइंट है यहाँ पे गंदा ज़रूर होता है। तो इसको क्या करना है, थोड़ा सा इसको फैलाना है, थोड़ा पानी रहेगा अगर घर में तो उसको डाल के यहाँ से भी ये एरिया टूथब्रश से साफ़ कर लेना है। ये कचरा जमने ना ही पाए, अगर आप शुरू से एक चीज़ फॉलो करेंगे तो यहाँ पे ये जमेगा ही नहीं। जब भी आप कपड़े लोड कर रहे हैं, मशीन चलाने के बाद जब भी कपड़े आप निकालेंगे इसमें से, तो एक कॉटन का छोटा सा कपड़ा अपने पास आप रखिए और दरवाज़ा जब भी खोलें यहाँ पे ये एरिया फैला करके इसको साफ़ कर लीजिए। ये साफ़ कर लेंगे तो यहाँ पे जो अपना ब्लैक स्पॉट आता है वो गारंटी है नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। और कपड़ा निकालने के बाद कम से कम 2 से 3 मिनट तक दरवाजे को खोल के रखिए। इससे ये फ़ायदा होगा, जो गर्म हवा रहता है वो बाहर निकल जाता है। अब दूसरा चीज़ क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक यहाँ पे ये वाला देखिए फिल्टर लगा हुआ है मैग्नेटिक वाल से, और मैग्नेटिक वाल के फ़िल्टर के लिए आपके पास पकड़ होना ज़रूरी होता है। अगर बेसिकली घर में रहेगा आपके तो आप इसको ऐसे यूज कर सकते हो। इसको यहाँ से ऐसे खींचिए और ये निकल जाता है आसानी से। और इसको नल से या टूथब्रश से इसको आप साफ़ कर लीजिए। साफ़ करने के बाद वापस इसको हाथ से भी आप लगा सकते हो ऐसे। ये लग गया। बेसिकली कैसा है, जब भी आपका इसमें इनलेट पाइप कनेक्ट रहता है तो इनलेट पाइप को खोलने के लिए एंटी क्लॉकवाइज ऐसे खोलिए। अभी हमारे पास इसको इनलेट पाइप कनेक्ट नहीं था, इसलिए मैंने आसानी से निकाल दिया। तो ये ऐसे खुलेगा और टाइट होने के टाइम क्लॉकवाइज ये टाइट होता है। तो सर्विस में मेन ये 4 चीज़ें आपको करनी होती हैं। पहला चीज़ कैसा हुआ, वो फिल्टर, फ्लफ फिल्टर वो कर लेना है। दूसरा डीडी ट्रे, जो इसको निकाल के साफ़ किया जाता है वो कर लेना है। और तीसरा जो रबर स्लीव है गैस्केट आपका, उसको क्लीन कर लेना है। अगर उसको डेली आप ध्यान देंगे तो महीने में ये करने की ज़रूरत नहीं है। वो ब्लैक स्पॉट जो आता है आपके रबर में
वो एक ही कारण से आता है, क्योंकि ये मशीन जब भी आप चलाते हैं तो इसमें हीटर भी ऑन होता है फ्रंट लोड मशीन में, और हीटर जो ऑन होता है कहीं से इसका हवा बाहर निकलने का जगह नहीं दिया हुआ है। तो क्या होता है कि जब भी साइकिल एंड होता है तब भी मशीन आपकी गर्म रहती है अंदर से, और हम क्या करते हैं, कपड़े बाहर निकाले और तुरंत का तुरंत दरवाज़ा बंद कर दिए। आप यहाँ से हवा कहीं से भी बाहर नहीं निकल पाएगी, उसमें से स्मेल भी आता होगा। अगर आप ऐसा फॉलो नहीं करते होंगे तो उसमें स्मेल भी, जब भी आप दरवाज़ा खोलते होंगे तो अंदर से स्मेल आता होगा और ये पूरा ब्लैक ब्लैक हो जाता है। तो कपड़े जब भी आप बाहर निकालें तो कम से कम 5 से 10 मिनट के लिए दरवाज़ा भी खुला छोड़ दें, उसको लॉक ना करें। 10 मिनट बाद जब आप दरवाज़ा बंद करेंगे तो कोई स्मेल नहीं आएगा और एरिया क्लीन रहेगा। अंदर जब भी आप कपड़े वगैरह डालेंगे वो आपके अच्छे से धुलेंगे। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इसमें क्लीनिंग का पाउडर क्या यूज करें। तो क्लीनिंग का पाउडर यूज करने के लिए आपको IFB का डिस्केल पाउडर ही यूज करना चाहिए। जो आप लोग देखते होंगे कि ऑनलाइन बहुत सारा ऐड आता है, टैबलेट का ऐड आता है या अलग अलग चीज़ आता है, वो चीज़ ऑनलाइन नहीं लेना चाहिए। आप अथोराइज्ड IFB से ही मंगाइए, मेरा ये सलाह रहेगा। अगर आप अथोराइज्ड से नहीं मंगा रहे हैं तो ऑनलाइन IFB वेबसाइट से ही मंगाइए, क्योंकि IFB में डिस्केल पाउडर डुप्लीकेट भी बहुत ज़्यादा आता है, तो वो आप समझ नहीं पाएंगे। कोई टेक्नीशियन रहेगा अथोराइज्ड, वही आपको उसका फ़र्क बता पाएगा कि डुप्लीकेट में और ओरिजिनल में। मैं इस पर एक वीडियो और बनाऊँगा आप लोगों के लिए कि ओरिजिनल डिस्केल पाउडर कैसा होता है और जो मार्केट में डुप्लीकेट बनता है वो कैसा होता है। तो वो चीज़ मैं ज़रूर आपको बताऊंगा, शेयर करूंगा। तो अभी आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच। अभी अगर आप लोग नए होंगे तो कृपया हमारे चैनल को फॉलो कर लें, और इस चैनल के माध्यम से आपको वॉशिंग मशीन, ड्रायर और माइक्रोवेव और डिशवाशर, ये सब की जानकारी आपको मिलती रहेगी। खास करके IFB की मिलेगी, क्योंकि मैं उसमें ही स्पेशलिस्ट हूँ, तो उसकी पूरी फुल्ली जानकारी मैं आपको दूंगा। थैंक यू सो मच।